श्री वाहेगुरु साहिब जी। गुरनौत बंदन कुबार सब कलाम समरथ डोलन ते रखो प्रभु नानक दे कर हथ ज्ञान अंजन गुरदिया अज्ञान अंधेर विनाश हर कृपा ते संत भेटिया नानक मन प्रवास। परम सत्कार योग गुरु रूप साध सिंह जी आओ फतेह दी सांग करिए। वाहेगुरु जी का खालसा वाहेगुरु जी की फतेह। संगत इस वेले दोपहर के 12 बज रहे हैं और हिंदुस्तान में रात 9:30 बजे। जरा अपनी बिरतियों को एकाग्र करो, चलो अमृतसर चलिए। अमृतसर शहर में इस वेले सिख पंथ का बड़ा महान फेस्टिवल मनाया जा रहा है। कई दिनों तो कीर्तन दरबार हो रहा है और समागम हो रहे हैं, दीपमाला हो रही है और अनप्रेसिडेंटेड फायरवर्क्स हो रहे हैं। क्यों हो रहे हैं? आज अमृतसर शहर के बानी साहिब श्री गुरु रामदास जी साढ़े चौथे सतगुरु उन्होंने जन्म है। गुरु रामदास बैठा सोटी पातशाह रामदास सतगुरु कहा। भाई गुरदास ने लिखा है, भट्टा ने भी बड़ी तारीफ की है, सोटी श्रेष्ठ सगल कारण को अब गुरु रामदास को मिली गुड़ा। सिख पंथ के इतिहास में श्री गुरु रामदास जी का आगमन एक बड़े वे सुनेहे लैके आता है। अमृतसर शहर की नींव गुरु रामदास जी ने रखी। अमृतसर का सरोवर रामदास सरोवर नाते सब तरह पाप कुमारते। अमृतसर सिर्फ की घर गुरु ग्रंथ साहब के वचन लाहौर शहर जहर कहर सवा पहर लाहौर जुलम का घर से उस समय क्योंकि हुकूमत जुलम कर रही सन। लाहौर शहर अमृतसर सिफ्टी का घर महाराज ने एक ऐसा स्थान बनाया जिथे हर समय अकाल पुरख की परमेश्वर की सिर्फ सलाह होती रहती है, कीर्तन होते रहते हैं। तो सत गुरु रामदास जी का जन्म सन 1534 ईस्वी का है। गुरु नानक देव जी 1543 ईस्वी के ज्योति जोत समाए हैं। उन्होंने ज्योति जोत समाउन तो 5 साल पहला गुरु रामदास जी इस संसार में आए। लाहौर शहर के चूना मंडी के स्थान पर उन्होंने जन्म होया। माता का नाम माता दया कौर जी, पिता का नाम
ਸੋਢੀ ਹਰਦਾਸ ਜੀ ਲਾਹੌਰ ਤੋਂ ਚੱਲੇ ਹਨ। ਬੜੀ ਗਰੀਬੀ ਦਾ ਜੀਵਨ ਜਿਹੜਾ ਸੀ ਪਰਿਵਾਰ। ਗੁਰੂ ਅਮਰਦਾਸ ਜੀ ਤੀਸਰੇ ਗੁਰੂ ਗੋਇੰਦਵਾਲ ਵਿੱਚ ਗੁਰੂ ਨਾਨਕ ਪਾਤਸ਼ਾਹ ਦੀ ਜੋਤ ਨੂੰ ਜਗਾ ਰਹੇ ਸਨ। ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਸੰਗਤ ਵਿੱਚ ਆਏ, ਫਿਰ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਕੋਲ ਹੀ ਠਹਿਰ ਗਏ, ਗੋਇੰਦਵਾਲ ਵਿੱਚ ਸੇਵਾ ਦੇ ਵਿੱਚ ਲੱਗ ਗਏ। ਔਰ ਸਮਾਂ ਆਉਣ ਨਾਲ ਗੁਰੂ ਅਮਰਦਾਸ ਜੀ ਦੀ ਸਪੁੱਤਰੀ, ਛੋਟੀ ਸਪੁੱਤਰੀ ਬੀਬੀ ਭਾਨੀ ਜੀ ਨਾਲ ਇਹਨਾਂ ਦੀ ਸ਼ਾਦੀ ਹੋਈ। ਗੁਰੂ ਅਮਰਦਾਸ ਜੀ ਦੇ ਦਾਮਾਦ ਸਨ ਨਾਲ ਚੌਥੇ ਗੁਰੂ ਰਾਮਦਾਸ ਜੀ। ਇਤਿਹਾਸ ਵਿੱਚ ਬਹੁਤ ਸਾਰੀਆਂ ਅਜਿਹੀਆਂ ਗੱਲਾਂ ਲਿਖੀਆਂ ਜਾਂਦੀਆਂ ਨੇ ਜਿਹੜੀਆਂ ਕਈ ਵਾਰ ਸਧਾਰਨ ਮਨੌਤਾਂ ਹੁੰਦੀਆਂ ਨੇ, ਪਰ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਹਿਸਟੋਰੀਕਲ ਵੈਲਿਊ ਉਹ ਨਹੀਂ ਹੁੰਦੀ ਜੋ ਆਮ ਲੋਕਾਂ ਦੀ ਜੀਭ ਤੇ ਚਲਦੀ ਚਲਦੀ ਬਣ ਜਾਂਦੀ ਹੈ। ਗੁਰੂ ਰਾਮਦਾਸ ਜੀ ਦੇ ਜੀਵਨ ਨਾਲ ਵੀ ਕੁਝ ਐਸੀਆਂ ਗੱਲਾਂ ਜੁੜੀਆਂ ਹੋਈਆਂ। ਬਹੁਤੀਆਂ ਗੱਲਾਂ ਦਾ ਸਮਾਂ ਨਹੀਂ ਹੈ, ਪਰ ਇੱਕ ਗੱਲ ਜਿਹੜੀ ਅਕਸਰ ਕਹੀ ਜਾਂਦੀ ਹੈ ਕਿ ਗੁਰੂ ਰਾਮਦਾਸ ਜੀ ਨੂੰ ਗੁਰਿਆਈ ਕਿਵੇਂ ਮਿਲੀ। ਸਾਡੀ ਪਰੰਪਰਾ ਵਿੱਚ ਇਹ ਗੱਲ ਬਹੁਤ ਚੱਲੀ ਆ ਰਹੀ ਹੈ। ਦੋ ਤਿੰਨ ਗ੍ਰੰਥ ਹਨ ਪੁਰਾਣੇ, ਇੱਕ ਤਾਂ ਗੁਰੂ ਸਾਹਿਬ ਦਾ ਬਨਸਾਵਲੀ ਨਾਮਾ ਹੈ ਜਿਹੜਾ ਭਾਈ ਕੇਸਰ ਸਿੰਘ ਛਿੱਪੜ ਨੇ ਲਿਖਿਆ। ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਬਾਬਾ ਸਰੂਪ ਸਿੰਘ ਦਾ ਮਹਿਮਾ ਪ੍ਰਕਾਸ਼ ਗ੍ਰੰਥ ਹੈ, ਔਰ ਉਹਨਾਂ ਪੁਰਾਣੇ ਗ੍ਰੰਥਾਂ ਦੇ ਆਧਾਰ ਤੇ ਭਾਈ ਸੰਤੋਖ ਸਿੰਘ ਜੀ ਨੇ ਗੁਰੂ ਪ੍ਰਤਾਪ ਸੂਰਜ ਨਾਮ ਦਾ ਇਤਿਹਾਸ ਲਿਖਿਆ ਹੈ ਕਵਿਤਾ ਵਿੱਚ। ਤੋਂ ਇੱਕ ਟ੍ਰੈਡੀਸ਼ਨ ਐਸੀ ਚੱਲੀ ਆਈ ਹੈ ਕਿ ਗੁਰੂ ਅਮਰਦਾਸ ਜੀ ਇੱਕ ਦਿਨ ਇਸ਼ਨਾਨ ਕਰ ਰਹੇ ਸਨ, ਬੀਬੀ ਭਾਨੀ ਜੀ ਇਸ਼ਨਾਨ ਕਰਾ ਰਹੇ ਸਨ, ਆਪਣੇ ਪਿਤਾ ਜੀ ਨੂੰ ਇਸ਼ਨਾਨ ਕਰਵਾ ਰਹੇ ਸਨ। ਤੋ ਕਹਿੰਦੇ ਹਨ ਕਿ ਜਿਸ ਚੌਂਕੀ ਉੱਤੇ ਬੈਠ ਕੇ ਇਸ਼ਨਾਨ ਕਰ ਰਹੇ ਸਨ ਸਤਿਗੁਰੂ ਤੀਜੇ ਪਾਤਸ਼ਾਹ, ਉਹਦਾ ਇੱਕ ਪਾਵਾ ਟੁੱਟ ਗਿਆ ਔਰ ਬੀਬੀ ਭਾਨੀ ਨੇ ਕਿ ਸਤਿਗੁਰੂ ਜੀ ਡਿੱਗਣਾ ਪੈਣ ਆਪਣਾ ਪੈਰ ਉਸ ਪਾਵੇ ਦੀ ਥਾਂ ਕੱਟਤਾ। ਇਸ਼ਨਾਨ ਕਰਾਇਆ ਲੇਕਿਨ ਇੰਨੇ ਵਿੱਚ ਪਾਵੇ ਦਾ ਇੱਕ ਕਿਲ ਜਿਹੜਾ ਹੈ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਪੈਰ ਨੂੰ ਚੁੱਭਿਆ ਤੇ ਲੋਹ ਵਗਣ ਲੱਗ ਪਿਆ। ਤੇ ਜਿਸ ਵੇਲੇ ਗੁਰੂ ਅਮਰਦਾਸ ਜੀ ਨੇ ਵੇਖਿਆ ਕਿ ਪਾਣੀ ਵਿੱਚੋਂ ਲਾਲ ਧਾਰਾ ਕਿਉਂ ਵਗ ਰਹੀ ਹੈ, ਤਾਂ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਪਤਾ ਲੱਗਿਆ ਕਿ ਮੇਰੀ ਬੱਚੀ ਨੇ ਕਿ ਸੇਵਾ ਕੀਤੀ ਹੈ, ਕੁਰਬਾਨੀ ਕੀਤੀ ਹੈ। ਤਾਂ ਕਹਿਣ ਲੱਗੇ, ਬੇਟਾ ਤੂੰ ਮੈਂ ਤੇਰੇ ਤੇ ਬੜਾ ਖੁਸ਼ ਹਾਂ, ਤੂੰ ਮੰਗ ਕੀ ਮੰਗਦੀ। ਤਾਂ ਸਾਡੀ ਇਹ ਮਨੌਤ ਕਹਿੰਦੀ ਹੈ ਕਿ ਬੀਬੀ ਭਾਨੀ ਨੇ ਕਿਹਾ ਕਿ ਜਿਹੜੀ ਗੁਰਿਆਈ ਹੈ ਇਹ ਘਰ ਵਿੱਚ ਹੀ ਰਵੇ, ਘਰ ਵਿੱਚ ਹੀ ਰਵੇ। ਗੁਰੂ ਅਮਰਦਾਸ ਜੀ ਕਹਿਣ ਲੱਗੇ, ਚਲੋ ਤੂੰ ਬੇਟਾ ਮੰਗ ਤਾਂ ਲਿਆ ਹੈ, ਠੀਕ ਹੈ, ਪਰ ਤੁਹਾਨੂੰ ਕਸ਼ਟ ਬੜੇ ਭੋਗਣੇ ਪੈਣਗੇ, ਬੜਾ ਮਾੜਾ ਸਮਾਂ ਵੇਖਣਾ ਪਵੇਗਾ। ਬਹੁਤ ਸਾਰੀਆਂ ਸ਼ਹੀਦੀਆਂ ਇਸ ਪਰਿਵਾਰ ਵਿੱਚ, ਗੁਰੂ ਅਰਜਨ ਦੇਵ ਜੀ ਤੋਂ ਕੰਮ ਸ਼ੁਰੂ ਹੋਇਆ, ਗੁਰੂ ਗੋਬਿੰਦ ਸਿੰਘ ਮਹਾਰਾਜ ਸਾਹਿਬ ਇੱਕੋ ਪਰਿਵਾਰ ਚੱਲ ਰਿਹਾ, ਸੋਢੀ ਪਰਿਵਾਰ। ਤਾਂ ਇਹ ਚੀਜ਼ ਜਿਹੜੀ ਹੈ, ਇਸ ਚੀਜ਼ ਨੂੰ ਬਹੁਤ ਪ੍ਰਚਾਰ ਕੀਤਾ ਜਾਂਦਾ ਹੈ। ਸਤ ਸੰਗਤ, ਮੈਂ ਕੁਛ ਪ੍ਰਾਚੀਨ ਹਵਾਲੇ ਵੇਖੇ ਹਨ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਤੋਂ ਇਹ ਗੱਲ ਠੀਕ ਸਾਬਤ ਨਹੀਂ ਹੁੰਦੀ। ਔਰ ਇਹਦੇ ਵਿੱਚ ਇੱਕ ਖਾਸ ਇੰਟੈਂਸ਼ਨ ਜੀ ਲੋਕਾਂ ਦੀ ਪ੍ਰਤੀਤ ਹੁੰਦੀ ਹੈ। ਇੱਕ ਤਾਂ ਸ਼ਰਧਾ ਹੈ, ਸ਼ਰਧਾ ਵਿੱਚ ਲੋਕ ਬੜੀ ਵਾਰੀ ਕਈ ਗਲਤ ਗੱਲਾਂ ਕਰ ਜਾਂਦੇ ਨੇ। ਔਰ ਦੂਸਰੀ ਗੱਲ ਇਹ ਹੈ ਕਿ ਗੁਰਿਆਈ ਜਿਹੜੀ ਗੁਰੂ ਨਾਨਕ ਪਾਤਸ਼ਾਹ ਨੇ ਪਿਓਰਲੀ ਮੈਰਿਟ ਦੇ ਆਧਾਰ ਤੇ ਸ਼ੁਰੂ ਕੀਤੀ ਸੀ, ਆਪਣੇ ਪੁੱਤਰਾਂ ਨੂੰ ਗੁਰਿਆਈ ਦਿੱਤੀ, ਗੁਰੂ ਨਾਨਕ ਸਾਹਿਬ ਆਪਣੇ ਸੇਵਕ ਨੂੰ ਦਿੱਤੀ।
गुरु अंगद देव जी ने गुरियाई अपने पुत्रां नूं भी दित्ती, अपने सेवक नूं दित्ती, अमरदास नूं दित्ती है, जिसने कई वरे बुढ़ापे दे विच भी मीना तो व्यासा दा पानी लिया के इशनान करवाया, उन्हां नूं मिली सेवा नूं मिली। ते फिर गुरु रामदास जी नूं इह गुरियाई सिर्फ एक परिवारक मजबूरी कारण मिली, यह गल प्रचार की लोड़ क्यों महसूस हो। सत्संग जैसे ध्यान रखिए तो सू पता लगता है कि जे परिवार में रखनी हो, गुरु साहब के दो साहबजादे सन गुरु अमरदास जी के, वड्डे बाबा मोहन जी सन, उस तो छोटे बाबा मोहरी जी सन, एक लड़की हो सी बीबी तानी, और सब तो छोटी धी जी वह बीबी भानी सी। उन्होंने पुत्र भी बड़े, बाबा मोहन जी बड़े साधु सुभा रहे सन, गुरु साहब किसी भी गुरगद्दी दे सकते जो परिवार को। फिर गुरगद्दी जी है यहोजे वर्चा श्राप की गल नहीं है, गुरगद्दी से गुरु नानक की मैरिज से ही चल। इतिहासिक हवाले तो पता लगता है कि बड़े ही टेस्ट हुए हैं, सेवा के जिन्ने टेस्ट हुए ने उहदे विच भाई रामा जी जो बीबी दानी के पति सन वह भी शामिल होए, पुत्र भी शामिल होए, लेकिन पुत्र भी सेवा विच सफल नहीं होए, लेकिन गुरु रामदास जी उस सेवा विच सफल होए, परिवार विच रह के उस सेवा विच सफल होए। इस तरह की एक साखी आती है कि गुरु साहब ने एक थड़ा बनवाया, कह लगे भी ये ठीक नहीं है, किटा दे फिर बनाओ, एक फिर बनवाया फिर कहते ढावे, तो लड़के भी दोनों कह लगे कि भाई महाराज क्यों तुम सू बार बार तंग करते हो, तुम बहुत बिरध हो गए, तुम बैठो आराम, बहुत बिरध अवस्था भी। भाई रामा जी कह लगे कोई नहीं, हम सू सौन लें तो रात रात पै गई, सवेरे उठ के बना लवेंगे। तो गुरु रामदास जी कह लगे पातशाह मैनू तो कुछ पता नहीं लगता, ये तुहानू ही पता है कि इतना ठीक है या इतना गलत है, जिन्ना चिर ढोआई जाओगे ढाई जावगा, जिन्ना चिर ढोकर बनाई जावगा, मैं तो इस काम के लग गया हाँ, तुहाड़ा हुकम चाहिए है मैं। तो इस तरह दियां होर अनेक गल्लां हन जिन्हां करके गुरु रामदास जी नूं गुरियाई मिली है। एक तो यह इतिहासक सच है, दूसरी चीज गुरु रामदास जी नूं महाराज ने हुक्म किया कि भाई तुसीं एक सेवा का काम होर करो, जिस स्थान पर अज अमृतसर शहर है उस स्थान पर जाओ, उस स्थान पर जाने आदेश होए तो कह लगे कि उत्थे महाराज की सिर्फ सलाह का केंद्र कायम करो। गुरु रामदास जी हुक्म मन के अपने सतगुरु का रिश्ते विचों सोहरा साहब सन, पर अपने सतगुरु समझ के उन्होंने हुक्म विच इस स्थान पर आए। ये हवाले मिलते हैं कि जिस स्थान पर अज अमृतसर है उत्थे गुरु नानक साहब भी आए सन इस जमाने में, तो गुरु नानक साहब ने यह वचन किया कि समा आएगा इस स्थान पर मोख से भोग का यज्ञ लगे, बहुत बड़ा शहर बनेगा जिसे हर मेरे परमेश्वर की वडियाई होगी, सिलसिला होगी। एक बार गुरु अंगद देव जी भी आए सन, और एक ऐसी हवाला मिलया है कि जिस स्थान पर दुख पंजनी बेली है उस स्थान पर गुरु अर्जन देव, गुरु अंगद देव जी के पैर में चोट लग गई सी, उत्थे बैठ के उन्होंने एक बूटी कोई लंबी पुराने बुजुर्ग जड़े सन आयुर्वेद वगैरह हो जो साढ़े साधन सन, बूटिया की बड़ी इंपॉर्टेंस होती है, बूटी उस स्थान तो मिली और उन्होंने पैर का इलाज उस बूटी में हुआ। यह हवाला मिलिया कि उस वेले ही गुरु साहब ने कहा कि यह जी बूटी है दुख भंजनी है, दुख दुखों को भंजन वाली। हूँ एक कहानी यह बनी कि उत्थे काले कां इशनान कर रहे सन, जिस वेले गुरु रामदास जी ने सरोवर शुरू किया
वो हंस हो गए। साथ साथ इस तरह की बहुत सारी गलत साखियां वगैरह बनाई हुई हैं, पर असल गल यह है कि गुरु नानक साहब के हुक्म सन और उस हुक्म उस वचन को गुरु अमरदास जी ने पूरा करना सी, इस करके गुरु अमरदास जी ने गुरु रामदास जी उस स्थान पर भेजा। सब तो पहला सरोवर की सेवा हुई है। यह सरोवर गुरु रामदास जी के समय शुरू होया, पहला कच्चा सी, बिल्कुल कच्चा सी। फिर ये जो ब्रिक वर्क होया, इटा लगिया ने, वह गुरु अर्जन देव जी ने लो काम चलता रहा है। इट वॉज ए कंटिन्यूइंग प्रोसेस और गुरु अर्जन देव जी ने ही ये हरिमंदर की स्थापना की है, जिसकी नींह जी है वह साई मियां मीर को लुकाई। यह संदेश देने वास्ते संसार नूं कि यह धर्म स्थान सारी मनुखता का धर्म स्थान है। ये चार दरवाजे हैं, सब खुले हैं, चौहान दिशाओं में खुले हैं, जेड़ा मर्जी आ सकता है, छोटा भी आ सकता है, वड्डा भी आ सकता है, गरीब अमीर किसी भी धर्म वाल आ सकता है, इतने आने पर किसी की पाबंदी नहीं। तो गुरु रामदास जी ने यह पूरण ताल खटाया अमृतसर जोत चुका। तुम सारा इतिहास पढ़ लो, सिखा का हिस्ट्री इस सरोवर के द्वारे को बड़े बड़े संकट के समय के भी सिख रात अद्धी अद्धी रात आके इशनान करके उतों महसूस करते सन कि सानू नवा जीवन मिले है और नवे जोश के अपने जीवन के जाके जूझते। दूसरा काम जो गुरु रामदास जी ने किया है वह बहुत ही एक्सलेंट है। वह दसता है कि साढ़े गुरु साहब की सोच किन्नी प्रैग्मैटिक सी, किन्ना वो आने वाले भविख बारे सोचते सन कि इस शहर को व्यापार का केंद्र बनाएगा, सिखा की जी इकनोमिक सिचुएशन है वो आने वाले समय में बहुत वधिया हो सके। तो सात संगत उस स्थान जिथे सरोवर बनिया, जिथे ताल खटाया गया, उथे जिहड़ा पहला नगर वसिया है उहदा नाम गुरु का चक रखिया गया। और लेकर आउन उह ही स्थान जिहड़ा है चक गुरु रामदास के नाम नाल प्रसिद्ध होया। असीं अज कहिंदे कि जिथे सभे थां नहीं दुध जिहा बदो पुरख बधाते ताकू सोया वसदी सगन अपार अनूप रामदास पुर। चक रामदास जा रामदास पुर इहदा नाम प्रसिद्ध होया ते अल्टीमेटली सरोवर के नाम नाल अमृत सरोवर के नाम नाल जुड़ गया और यह अमृतसर बन गया। अज तक अमृतसर सारी दुनिया जानती है कि सिखां दा किहड़ा वड्डा स्थान है। गुरु रामदास जी ने की किया कि इस छोटे जे नगर नूं वसाउण लई 52 डिफरेंट प्रोफेशन की चोण की, अलग अलग कित्यां नूं जानण वाले लोग उन्हां नूं इनवाइट किया कि तुसीं इस स्थान ते आके वसो। अज भी जिहड़े देश अपनी इकोनॉमी बारे बहुत सोचते प्रोफेशनल नूं लभदे, साढ़े अफ्रीका कितों हिंदुस्तान तो मिले जितों कोई वधिया है वह कहते भी साडा ब्रेन ड्रेन हो गया, तो यह कहते हैं भी लाया वधिया प्रोफेशनल वाला बंदा जिहड़ा है बैक आदमी को लिया। तो गुरु रामदास जी ने यह काम अज तो 500 वर्ष पहले अमृतसर शहर जिहड़ा है सारे नॉर्थ इंडिया का सब तो वड्डा व्यापारिक केंद्र बनया, वह कृपा गुरु रामदास जी महाराज ने साढ़े ते की है। तो गुरु रामदास जी महाराज ने साढ़े ते अनेक मेहान अनेक साढ़े उन्होंने उपकार किए हैं। गुरु रामदास जी ने बाणी की काफ़ी रचना की है। श्री गुरु ग्रंथ साहब जी महाराज ने सब तो वह बाणी जी है गुरुआ के गुरु अर्जन देव जी की है, दूसरे नंबर पर गुरु नानक देव जी की है और तीसरे नंबर पर गुरु रामदास जी की बाणी है। बाणी के बड़े बड़े महान कवि सन। एक छोटी जी गल कह के उन्होंने निम्रता की गल आपके सामने रखता हाँ कि बाबा श्री दत्त जी जिन्होंने गुरु नानक देव जी ने गुरगद्दी के वड्डे पुत्र सन, वड्डे पुत्र
प्रतिनिधि उन्होंने अपना उदासी पहुंचाया और एक बार तुरते फिरते अमृतसर आ गए। अमृतसर आ गए मानते नहीं सी कि साडे प्यो की गद्दी है ये चौथी स्थान पर बह गए। मन में एक ख्याल सी ते बुजुर्ग भी सन गुरु साहब बड़ा सत्कार करते सी बाबा सिरचंद जी। बाबा सिरचंद जी कहने लगे रामदास ये तुसी अपनी दाढ़ी इन्नी लंबी क्यों रखी हुई है। गुरु रामदास की दाढ़ी बहुत लंबी सी ये दाढ़ी इन्नी लंबी क्यों रखी हुई है। तो सात संगत गुरु रामदास अपने आसन तो उठे ते कहन लगे ये आप जी वर्गे महापुरुषों के चरण धारण चरण झाड़न वास्ते लंबी रखी हुई है अपनी दाढ़ी उन्होंने पैर साफ कर। इतनी वड्डी पर्सनैलिटी इतना वड्डा साढ़े ते और साढ़े ते सब तो वड्डी कृपा यह हुई है कि गुरु रामदास जी महाराज ने पंचम पातशाह गुरु अर्जन देव जी वर्गी महान शख्सियतों को बख्शी है। उन्होंने भी तीन पुत्र सन वड्डे पुत्र पृथ्वी चंद जी सन उन्होंने तो छोटे महादेव जी सन ते सब तो छोटे गुरु अर्जन देव जी सन जिन्होंने नाने ने भी वार दिता सी कि लोहिता बाणी का बोध है गुरु अर्जन देव जी महाराज की चोन की गुरु गुरु के तौर वे बहुत पुत्रों छड़ गए पृथ्वीचंद गुरगति नहीं दिती महादेव को गुरगति नहीं दिती सब तो छोटे पुत्र को दिती क्योंकि उस पुत्र ने सारे संसार को गुरु ग्रंथ साहब जी महाराज की देन देनी सी। गुरु ग्रंथ साहब जी महाराज वर्गी महान रचना जी है वह गुरु अर्जन देव जी महाराज ने करनी सी ते उन्होंने जी चोन है गुरु के रूप में वह गुरु रामदास जी ने की है। तो सात संगत समा बहुत ज्यादा नहीं गुरु रामदास जी अनेक कहानियां अनेक कथावान यत्न करो कि कोई इतिहास की किताब लैके जिते गुरु साहबान की हिस्ट्री दिखती हुई है लैके कि गुरु रामदास जी के जीवन में एक बार पढ़ने की कोशिश जरूर करो। अज उन्होंने जन्मदिन है सानू फखर है सारी कौम कि इतने वे पद्धर से उन्होंने जन्मदिन मनाया जाता है ये गुरगुरु के कारण ही असं भी अज फेस्टिवल के उत्सवों के शामिल होंगे हाँ। तो महाराज अगे महाराज अगर बेनती करते हैं कि सानू उन्होंने रस्तिया के उत्ते चलन का बल बख्शे जो गुरु रामदास जी महाराज ने सानू बख्शे हैं। गुरु रामदास जी महाराज ने कहा कि बाणी गुरु गुरु है बाणी विच बाणी अमृत सारे गुरबाणी कहे सेवक जन माने पर तख गुरु निस्तारे। तो महाराज कहते कि बाणी के नाल जुड़ जाओ अज उन्होंने जन्मदिन से असं प्रगट असं अपने जन्मदिन बच्चों के जन्मदिन सब जन्मदिन मनाते रहते हैं लेकिन गुरु रामदास जी महाराज का जन्म सारी सिख कौम के लिए बड़े महान दिन है। इस उत्सव के भी शामिल होइए उन्होंने उपदेशों के चलते हुए अपने जीवन सफल करिए। इन्हों के आप जी बस जाचिक हाँ। वाहेगुरु जी का खालसा वाहेगुरु जी की फतेह।